अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम हमज़ा हफ़ीज़ है और मैं आज आपको अपने चैनल पे खुशामदीद करता हूँ। आज का जो हमारा इस वीडियो का टॉपिक है वो ये है कि मैं आप सबको बताऊँ कि जो मैं अपने जो ये पजीज़ हैं इनमें से कुछ पट्ठे जो हैं मैं वो सेल कर रहा हूँ। देखिए, लोकल ब्रीड है। ये बाहर जो माल मिलता है वो कराची का माल होता है, ये लोकल ब्रीड है, घर की ब्रीड है। अब आपने देखा मैंने इनको किस तरह पाला है और बड़ा किया है और कितना ध्यान रखा है मैंने उनका। तो मैं बेचने लगा उनको, तो मैं अभी आपको पट्ठे दिखाता हूँ कौन कौन से हैं, मैं वो गिनवा देता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो व्यूअर्स, एक ये सामने ये दोनों बैठे हैं, ये दोनों पट्ठे हैं और एक वो पीछे बैठा हुआ है। ये आगे जो फैलो का मेल है इसके पीछे जो बैठा हुआ है तो वो एक पट्ठा है और बाकी एक दरमियान में पट्ठा बैठा हुआ है। दो ये हैं, एक वो सामने है पट्ठा बैठा हुआ। बाकी ये 5 नीचे हैं पीस। ये जब तक आप मुझसे कांटेक्ट करेंगे तो फिर मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे दूँगा। जब तक आप मुझसे कांटेक्ट करेंगे तब तक ये भी बड़े हो जाएंगे। और जो कुछ चंद इसमें हैं जो मैंने रखने हैं मैं आपको बता देता हूँ कौन से हैं। ये दोनों जो हैं ये रखने हैं मैंने। एक वो पीछे बैठा हुआ है फैलो और इनके दरमियान ये जो आगे सब्ज़ रंग का है मैंने भेज देना। और जब आएंगे आप तो मैं आपको बता दूँगा जब आपने लेने होंगे मुझसे। तो मैं अपना नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और बस यही है छोटी सी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।